हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की कहानी शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक जंगल था जिसमें बहुत से जानवर रहा करते थे। उस जंगल में एक नदी भी बहती थी। वहीं कुछ वानर भी उस नदी के पास पेड़ों पर रहा करते थे, जिसमें से सभी जानवर पानी पीकर अपना गुजारा करते थे। एक दिन उसी जंगल में एक शेर आया, जिससे सभी जानवर डरा करते थे। उस शेर ने जंगल के सभी जानवरों को कह दिया कि कोई भी उसकी इजाज़त के बिना इस नदी से पानी नहीं पी सकता। जिसके बाद सभी जानवर और वानर जंगल के दूसरे तालाब व अन्य पानी के स्रोत में जाकर पानी पीने लगे। इसी तरह कुछ समय बीत गया। कुछ दिनों के बाद जंगल में भयंकर अकाल पड़ गया, जिसके कारण अन्य पानी के स्रोत सूख गए। अब केवल वह नदी का पानी ही पीने के लिए बचा था। लेकिन शेर के डर के कारण बहुत से जानवर जंगल छोड़कर दूसरी जगह पर जाने लगे। वानरों ने जाकर शेर से पानी पीने की विनती की, लेकिन शेर ने वानरों को पानी पीने से मना कर दिया। इसके बाद वानर भी जंगल छोड़कर जाने की सोचने लगे। तभी उनमें से एक चीकू वानर ने सभी वानरों को इकट्ठा किया और उनका हौसला बढ़ाया। उसने कहा कि इस तरह हम शेर की जिद के आगे नहीं झुक सकते। हमें इसके लिए कुछ न कुछ जुगाड़ तो करना ही होगा। तभी उसने एक तरकीब निकाली। उसने सभी वानरों से बांस के पेड़ की पतली नाली को इकट्ठा करने के लिए कहा। जब सभी वानर बांस की नाली इकट्ठा करके लाए, तो उसने उन सभी नालियों को आपस में जोड़कर 3-4 पाइप बना लिए। इसकी सहायता से वानर बिना जमीन पर उतरे पेड़ पर बैठे बैठे पाइप की सहायता से नदी का पानी पी सकते थे। जब जमीन पर बैठे शेर ने वानरों को पाइप की सहायता से नदी का पानी पीते हुए देखा, तो वह बहुत गुस्सा हुआ। उसने वानरों की पाइप को पकड़ना शुरू कर दिया। जैसे ही वह एक पाइप को पकड़ता, वानरों का झुंड दूसरे पेड़ से दूसरी पाइप की सहायता से नदी का पानी पीना शुरू कर देता। कुछ समय तो उसने वानरों को बांस की पाइप से पानी पीने के लिए रोका, लेकिन वानर कहाँ मानने वाले थे। आखिरकार शेर को वानरों के सामने हार माननी पड़ी, जिसके बाद वह शेर ही जंगल छोड़कर चला गया और वानर खुशी खुशी नदी के पास के पेड़ों पर रहने लगे। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि अगर हम आपस में मेल जोल बनाकर रखते हैं तो हम किसी भी परेशानी का समाधान निकाल सकते हैं। आपको मेरी कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।